জেলেদের উঠানে বসে মধ্যাহ্ন ভোজন কেন্দ্রীয় স্বরাষ্ট্র বিধানসভা নির্বাচনের আগে বিজেপির দলীয় কর্মীদের ও সমর্থকদের মনোবল চাঙ্গা করার লক্ষ্যে বসিরহাটে বিশেষ দলীয় কর্মসূচিতে যোগ দেন কেন্দ্রীয় স্বরাষ্ট্র প্রতিমন্ত্রী নিত্যানন্দ রায় সোমবার পূর্ব ঘোষণা অনুযায়ী এদিন তিনি বসিরহাটের জেলেপাড়ার কালিদাস মন্ডল নামে এক জেলের উঠানের হরি সামনে বসে মধ্যাহ্ন ভোজন সারলেন মধ্যাহ্ন আগে বিজেপি সমর্থকদের মনোবল আরো চাঙ্গা করতে গৃহ সম্পর্ক অভিযানের মধ্য দিয়ে সাধারণ মানুষদের হাতে রাজ্যের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর উন্নয়নের খতিয়ান লেখা একটি করে লিফলেট তুলে দেন এই কেন্দ্রীয় প্রতিমন্ত্রী এরপর তিনি বসিরহাটের একটি গেস্ট হাউসে সাংবাদিক বৈঠক করেন এই বৈঠকে তিনি কি বললেন শুনুন जो गरीब कल्याण के लिए है वह भी यहां नहीं लागू उसमें से अनेकों कई दर्जन योजनाएं लागू नहीं आयुष्मान भारत एक गरीब परिवार में अगर कोई बीमार पड़ जाता है उस गरीब परिवार में अगर पैसे नहीं है तो इलाज के लिए पांच लाख रुपए वर्ष में उस परिवार को मिलेगा आयुष्मान भारत के तहत दुनिया की सबसे बड़ी मोदी जी की स्वास्थ्य योजना जिस पर पूरी दुनिया आश्चर्य करती है वो अभी बंगाल में लागू नहीं क्या यहाँ के गरीबों का या लोगों का क्या दोष है जहाँ 50 करोड़ लोग से ज्यादा इस योजना से पूरे देश में लाभान्वित हो रहे हैं करोड़ों लोगों का इलाज हो चुका है वहाँ पश्चिम बंगाल में इस योजना नहीं लागू होने के कारण यहाँ एक भी अपने पश्चिम बंगाल के भाइयों बहनों को इस आयुष्मान भारत के तहत इलाज नहीं हो पा रहा है पश्चिम बंगाल को कितना बड़ा लॉस है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि जिसके तहत अभी अभी पूरे देश में अठारह हजार करोड़ की राशि किसानों के खाते में डायरेक्ट चला गया वर्ष में छह हजार किसानों को प्रधानमंत्री जी के तरफ से किसान सम्मान निधि के माध्यम से दिया जाता है दो दो हजार की राशि पता नहीं उनको उन लोगों को चलेगा जिनके जिनके पास धन है, लेकिन वह गरीब किसान जब वह खाद खरीदने के लिए जाता है बीज खरीदने के लिए जाता है अगर जो खाद बीज की कीमत होती है अगर उसके पास सौ रुपए कम होता है तो खाद की बोरी नहीं खरीद सकता है बीज नहीं खरीद सकता है सिंचाई के समय সাংবাদিক বৈঠক শেষে উত্তর চব্বিশ পরগনার জেলা পরিষদের কর্মদক্ষ তথা দাপুটে তৃণমূল নেতা ফিরোজ কামাল গাজী ওরফে বাবু মাস্টার স্বরাষ্ট্র প্রতিমন্ত্রী নিত্যানন্দ রায়ের হাত ধরে তৃণমূল ছেড়ে বিজেপিতে যোগদান করেন যদিও তিনি গত কয়েকদিন আগে পশ্চিম মেদিনীপুরের বিজেপির একটি জনসভায় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহর হাত ধরে যোগদান করেছিলেন এই যোগদানের পর তিনি দলীয় কর্মীদের নিয়ে বিশেষ বৈঠক করেন বহুতে বাবু না ধৰি ৰাখোন